Welcome back to Imagiledge. This is day 5. You are watching PD Science Lab and this is Padmakar. How to be in the present moment? YouTube पे अगर आप ये सर्च डालते हैं तो सर्च रिजल्ट आता है 1,91,00,000। ये सारे लोग आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं कि हाउ टू बी इन द प्रेजेंट मोमेंट, हम प्रेजेंट मोमेंट में कैसे रहें। लेकिन मुझे लगा कि ये सवाल ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि व्हाट इज प्रेजेंट मोमेंट, प्रेजेंट मोमेंट है क्या और साइंटिफिकली हम इसको कैसे समझ सकते हैं। आज का हमारा यही टॉपिक है, जानेंगे एक छोटे से एनिमेशन वीडियो के बाद। Who do you want, madam? I'm here to see my husband. He works in this office. Well, his name, please. His name. I cannot utter his name. Hey, I'm here. Oh, hi. How many times should I tell you? This is not a place you should come to. I know. Don't ask me anything now. Just come with me. But what's the matter? Let's go somewhere else. Let's talk in private. Okay. Come with me. Now, tell me what brings you here. I've come to take you with me. Where to? Stop asking questions and do as I say. Go and inform any one person in the office that you will be off for the rest of the day. I can't understand what's happening. Do it as I say it. Okay. Now will you please tell me what has happened? In some time. Where are we going? Opera. Opera? Yes. Why? Because you love opera. Oh. Who goes to an opera during this time of the day? Are we going to the opera by bus? Where is our car? With the mechanic. I crashed it on the way. Are you okay? Perfectly okay. Don't worry. You are looking beautiful. Thank you. Let's go home. I mean, I'll also change my dress. No. Opera. We are going opera. Taxi? Okay, let's hire a taxi. Gonna lay down my sword and shield down by the riverside. Down by the riverside. Down by the riverside. Gonna lay down my sword and shield down by the riverside. Study war no more. Good food. I loved the food. First, opera. Then, restaurant. Now? What next? Ice cream. Oh ho. First opera. Then restaurant. Now ice cream. Are you bribing me? You want something? No. I want nothing. Just wanted to wish you happy anniversary. Oh. Same to you, darling. You forgot our anniversary this time again. Right? Oh yes. I must admit this. But you know how much I love you. I know, dear, I know. By the way, do you remember that we had first met at this place? At exactly this time. How can I forget? And how can I forget these stars? These were the witnesses. These are so beautiful. I also remember the details you explained about these stars. I can understand that some of these stars might be dead by now. But I can still see them. So, for me, they are still alive. I remember, I bored you for so long talking about stars. No. I love you for that. I want to say something. Say it. Thank you for everything. Hey, don't embarrass me. I also wanted to say something. Say it then. Whatever I do it for you. But sometimes, in order to achieve big things in life, we miss out on small things that give us real happiness. It was a wonderful day. All because of you. It's never me and you, it is always us. You know one thing? Before you came to my office, a message popped up on my phone. It was on the use of my credit card for booking 2 tickets to opera. It was kind of a reminder that it was our anniversary today. But I decided not to spoil your surprise plan. If I would take advantage, I would be cheating.
right? I'm sorry I forgot the anniversary, but I love you. I want to thank you for always being there for me. Love you too. मोमेंट्स निकल जाते हैं हमारे हाथ से और हमको पता भी नहीं चलता. एक मोमेंट कितना हुआ पता नहीं, एक सेकंड कितना हुआ पता है, कैसे पता है? रिलेटिव टू समथिंग एल्स. माय पॉइंट इज टाइम इज रिलेटिव. एक एग्जांपल लेते हैं. मान लीजिए कि आप रात को छत पे किसी स्टार को देखते हैं. वो स्टार आपसे ये लगा लीजिए 1 light year दूर है. ऐसा कोई भी स्टार नहीं है, पर मान लीजिए कोई स्टार आपसे 1 light year दूर है तो हम कैसे देखते हैं? आप मुझे अभी देख पा रहे हैं या कोई भी किसी को इसलिए देखता है क्योंकि लाइट है. When light falls on my body, it reflects, enters into the lenses of your eyes, inverted image in the retina, you know it well. तब हम किसी चीज को देख पाते हैं. तो क्या इसमें कुछ टाइम लगता है? अगर हम कहेंगे नहीं तो गलत होगा. भले ही लाइट की स्पीड 3 lakh kilometers एवरी सेकेंड है, लेकिन फिर भी कुछ टाइम तो लाइट लेता होगा. वो स्टार जो 1 light year दूर है, मतलब लाइट को उस स्टार से हम तक चलकर आने में 1 साल लग जाता है. अगर लाइट को उस स्टार से हम तक चलकर आने में 1 साल लग जाता है तो बताइए उस स्टार का प्रेजेंट हम नहीं देख रहे हैं. देख सकते हैं क्या? नहीं, उस स्टार का 1 साल का पास्ट देख रहे हैं. सिंपल है ना? जब लाइट उस स्टार से चली तो 1 साल पहले चली. अब वो रास्ते में है 1 साल तक. हम अपना काम कर रहे हैं इस धरती पे 1 साल तक. हम छत के ऊपर गए, अब उस लाइट को पहुंचने का टाइम आया और हमारे आंख में वो लाइट घुसी. हमको दिखा कि वो स्टार है, दिखा कि वो स्टार है, पर वो स्टार हो सकता है इस 1 साल में मर गया हो, ब्लैक होल बन गया हो. ऐसे भी स्टार्स आसमान में हैं जो 200 लाइट ईयर्स दूर हैं, पर नेकेड आई से हम देख सकते हैं. इसका मतलब उस स्टार को जो हम अभी देख रहे हैं, 2 साल का उसका पास्ट हम देख रहे हैं. तो फर्ज कीजिए कि बहुत सारे स्टार्स हैं, कुछ 50 लाइट ईयर दूर, कुछ 2 light years दूर, कुछ 200 लाइट ईयर दूर, कुछ 100 लाइट ईयर दूर. तो किसी का 50 साल का पास्ट, किसी का 100 साल का पास्ट, किसी का 200 साल का पास्ट हम देख रहे हैं, प्रेजेंट नहीं देख रहे हैं. इसको एक सटल लेवल पे अप्लाई करके देखते हैं कि आप अगर किसी को देख रहे हैं, कोई ऑब्जेक्ट, कोई चीज अगर आप देख रहे हैं, तो भले ही लाइट की स्पीड 3 lakh kilometers per second है, लेकिन उस ऑब्जेक्ट से आपकी आंखों तक, रेटिना तक उस लाइट को पहुंचने में कुछ तो टाइम लगता होगा. 0.00000 बहुत सारे 0, 1 कुछ सेकंड टाइम तो लगता होगा. नानो, फेमटो, अट्टो सेकंड कुछ टाइम जरूर लगता होगा. फ्रैक्शन ऑफ सेकंड की बात मैं कर रहा हूं. तो हम किसी भी चीज को प्रेजेंट में देख ही नहीं सकते. ये मैं नहीं, साइंस कह रहा है. कोई भी चीज हम देखते हैं तो उसमें थोड़ा ना थोड़ा टाइम लैग होगा. हमारे पास 5 senses है जिससे हम इस पूरी दुनिया को एक्सपीरियंस करते हैं. अगर हम प्रेजेंट मोमेंट में रहने की बात करें तो हम एक्सपीरियंस के बेसिस पे बात करते हैं. अगर कोई कुछ सुन रहा है तो कोई कहीं बोल रहा है या कहीं से कुछ आवाजें उत्पन्न हो रही है. साउंड इज अ वेव. तो कोई ऑब्जेक्ट साउंड वेव क्रिएट करता है, वो साउंड वेव 330 meters per second की स्पीड से आगे बढ़ता है. सुनने वाले के कान के पर्दे को वो हिलाता है. जब कान का पर्दा हिलता है तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स फायर होते हैं हमारे ब्रेन में और हम उस साउंड को परसीव कर पाते हैं थोड़े से टाइम लैग के साथ. मतलब अगर हम कुछ सुनते भी हैं तो प्रेजेंट मोमेंट में सुन ही नहीं सकते. अगर हम कुछ टेस्ट करें या कुछ टच फील करें या कुछ स्मेल करें, उसमें भी टाइम लैग है. अब आप समझ सकते हैं कि तुरंत हमको वो एक्सपीरियंस नहीं मिलता है.
तो हम इस पूरी दुनिया को जो भी जान रहे हैं, जो भी एक्सपीरियंस है, जिसमें हम मोमेंट्स की बात करते हैं, प्रेजेंट है या पास्ट है, हम कहाँ हैं, तो वो पांच सेंसेस से होता है, देख के, सुन के, सूंघ के, टेस्ट करके और छू के, और ये सब टाइम लैग के साथ आता है। तो सवाल ये उठता है कि क्या हम प्रेजेंट मोमेंट में रह ही नहीं सकते हैं? जवाब है ना, हम बिल्कुल प्रेजेंट मोमेंट में रह सकते हैं। तो प्रेजेंट मोमेंट है क्या? जब ये सब प्रेजेंट मोमेंट में नहीं हो रहा है तो प्रेजेंट मोमेंट हुआ क्या? हमारी बीइंग का एक्सपीरियंस, बीइंग मतलब हम कहते हैं ना कि हम ह्यूमन बीइंग हैं, यू बी हैप्पी, यू बी सैड, उस बीइंग में हम हमेशा प्रेजेंट मोमेंट में रहते हैं। इफ यू आर एक्सपीरियंसिंग योर इनर सेल्फ, अगर मैं इनर सेल्फ बोल रहा हूं तो मैं उसकी बात कर रहा हूं जो बचपन से लेके आपकी उम्र तक बदला नहीं, जो आपके अंदर रहता है, आपकी बॉडी के अंदर रहता है, मैं बॉडी की बात नहीं कर रहा हूं। वो इनर बीइंग हम हमेशा प्रेजेंट में एक्सपीरियंस कर ही रहे हैं, हमारा बस ध्यान उधर नहीं। अगर हमारा ध्यान उधर जाता है, बहुत इजी है, अपना ध्यान ले जाइए अपने प्रेजेंट बीइंग में। आई एम द बीइंग, आई एम इन द प्रेजेंट, यू आर इन द प्रेजेंट, ऑलवेज इन द प्रेजेंट, हम हमेशा अपने प्रेजेंट में ही रहते हैं, बस हमारा ध्यान कहीं और होता है, बाहर की दुनिया पे होता है। इन पांच सेंसेस से जो एक्सपीरियंसेस, वो पास्ट के एक्सपीरियंसेस, जो मर चुके हैं, भूत हैं, भूतकाल कहते हैं ना, तो वो एक्सपीरियंसेस हम उनमें इतने बिजी रहते हैं कि हम हमारी अंदर की जो बीइंग है, जो हम हैं, जिसकी वजह से हम पूरी दुनिया से लगता है कि वी आर यूनिक, हम उसके बारे में अवेयर नहीं रहते। अगर मैं अपने पैरों पे खड़ा हूं और मैं अवेयर हूं अपने पैरों के बारे में, तो आई एम अवेयर अबाउट माई बॉडी, बट आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट, आई एम टॉकिंग अबाउट दैट बीइंग दैट इज इनसाइड द बॉडी। एम आई अवेयर ऑफ दैट? इफ आई एम, देन आई एम डेफिनेटली इन द प्रेजेंट मोमेंट। लेकिन हमको एक आदत सी पड़ी हुई है कि इस इनर बीइंग को हम भूल जाते हैं या छोड़ देते हैं। अगर मैं एग्जांपल दूं तो कब कब ऐसा होता है कि इस इनर बीइंग के हम कॉन्टैक्ट में अवेयर रहते हैं? तो आपने यह अनुभव किया होगा, कभी कभी अचानक से एकदम से कोई काम हम कर रहे होते हैं और एक सीटी बजने लगती है कान में, पी, कभी गौर किया? वो जब सीटी बज रही होती है तब हम वर्ल्ड, पूरे दुनिया से कुछ सेकंड के लिए डिटैच हो जाते हैं और ये साउंड हमको आती है। एक्चुअली साइंटिफिकली भी ये साउंड नहीं होता है। उस समय में अगर आप अपने कानों को बंद कर लेंगे तो ये आवाज बढ़ जाती है। आप चाहे हवाई जहाज में हैं या फिर पानी के अंदर है, आकाश में या पताल में, ये आवाज है और ये आवाज नहीं है। तो जब भी हम ऐसे एक्सपीरियंसेस हमें हो रहे होते हैं कि वो पी की आवाज आती है, लगता है कि कान के नीचे किसी ने पटाखा फोड़ दिया है, तब हम प्रेजेंट मोमेंट में हैं, इसकी हमें अवेयरनेस होती है। जाने या अनजाने हमको पता होता है कि वी आर इन द प्रेजेंट मोमेंट। हमको प्रेजेंट मोमेंट में रहने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, हम ऑलरेडी हैं प्रेजेंट मोमेंट में। टाइम तो एक इल्यूजन है। हमने एक एग्जाम्पल देखा कि स्टार से जो लाइट आ रहा है वो प्रेजेंट में नहीं है, तो एक टाइम इल्यूजरी वहां हो गया। वेदों में कहा गया है सब मिथ्या है, लोगों ने इसका गलत मतलब समझ लिया। उन्होंने यह समझ लिया कि सब अगर मिथ्या है तो सारे थॉट्स को निकाल दो, थॉटलेस स्टेट में चले जाओ, पहाड़ पे चले जाओ, फैमिली को छोड़ दो, बच्चों को छोड़ दो। फैमिली को क्यों छोड़ दो? उनकी क्या गलती है, बच्चों की क्या गलती है? बात को समझा नहीं और चले गए कहीं भी। थॉटलेस स्टेट में होना यह बहुत अच्छी बात होती है। साइंटिफिकली इट इज पॉसिबल टू बी थॉटलेस एंड बी डूइंग ऑल योर वर्क। लेकिन इसकी हमें प्रैक्टिस करनी होगी। जो चीज हमारे बचपन से कंडीशनिंग होती चली आई है कि हमारा ध्यान हमारे अपने ऊपर नहीं होता है, द सेल्फ, गॉड पार्टिकल वही है एक्चुअल में, उस गॉड पार्टिकल पे हमारा ध्यान होता नहीं है और बाहर की दुनिया में ध्यान होता है और लगता है यही सब है और उसमें हम ढूंढ रहे हैं कि प्रेजेंट मोमेंट में कैसे रहें। तो भाई मैंने पहले ही बोल दिया कि वो पॉसिबल नहीं है, बाहर की दुनिया में आप प्रेजेंट मोमेंट में रह ही नहीं सकते। तो करना क्या है? बहुत छोटा सा काम करना है कि अपने आप को हमेशा याद दिलाना है, एम आई इन द प्रेजेंट? और जैसे ही आप अवेयर हो जाते इस क्वेश्चन के बारे में, तो फिर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, यू आर ऑलरेडी
always in the present moment. उम्मीद है आज की ये बात आपको समझ में आई होगी. अगले संडे दोबारा मुलाकात होगी. तब तक के लिए जय हो.